दोस्तों यहाँ पे हम बात करने वाले हैं गूगल एड्स के बारे में। दोस्तों यहाँ पे अगर आप एसी टेक्नीशियन है, एसी रिपेयरिंग का काम करते हैं और आपको यहाँ पे गूगल से काफ़ी अच्छा काम उठाना है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि गूगल पे ऐड बना के आप काफ़ी अच्छा काम उठा सकते हैं, क्योंकि गूगल ऐड ऐसा सिस्टम है जहाँ पे आपको वेबसाइट भी नहीं है तो भी गूगल ऐड आप बन सकता है। हम यहाँ पे क्या करते हैं, अगर गूगल वेबसाइट नहीं है, आपके पास ज़्यादा बजट नहीं है, तो बिना वेबसाइट के भी गूगल ऐड सेटअप कर देते हैं। तो यहाँ पे गूगल ऐड से जो काम आता है वो ऐसे आता है कि अगर किसी कस्टमर ने गूगल में सर्च किया कि एसी इंस्टॉलेशन, एसी रिपेयरिंग, तो आपका स्पॉन्सर्ड में इस तरह से ऐड दिखाई देगा। और अगर किसी बंदे ने उस पर क्लिक मारा तो क्लिक मारने का पैसा कटता है। सोचिए अगर मार्केट में 20, 25, 30 लोगों ने भी क्लिक मारा आपके ऐड को देखकर, आपने जो अमाउंट स्पेंड किया उसके हिसाब से, तो यहाँ पे कुछ तो लोग कॉल करेंगे, बेसिक सी बात है। तो इस तरह से आपको गूगल से काफ़ी अच्छा काम मिल सकता है। तो अगर आपको गूगल ऐड सेटअप करवाना है तो मुझे दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।